चार दिन वर्षार मिलबनी त्राही सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज को रेड अलर्ट। वर्षा बन्या स्थिति को नहीं जिला प्रशासन को सजग रहिबाकू राजस्व मंत्री निर्देश। आठगढ़ पुणी बन्या स्थिति भट्टारिका मंदिर में पशिला महानदी पानी। राज्य में जारी रही वर्षा अनेक नदी में देखा बन्या स्थिति आगक आसूची बड़ वर्षा लगाण वर्षा और संभाव्य बन्या स्थिति को नहीं समस्त जिला प्रशासन को प्रस्तुत रहिबा को निर्देश देइछन्ति विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पुजारी। जलबंदी स्थिति उपजुवा स्थान में लोक स्थानांतरण कर रंधा खाद्य जरीपाल जोगाई देवा को निर्देश दिया। एपरिक ओड्रा अग्निशम विभाग को अलर्ट कर पौर एवं पंचायत को सजग रहिबा सहित फ्लाश फ्लड पर मोटर पंपर अलर्ट कर आसंता 2 दिन जाए समस्त जिला पर नजर रखा निर्देश होइछि। आज एने मंत्री लोकसभा भवन सम्मेलन कक्ष में समीक्षा करथिले जेउथरे एसआरसी समेत पाणीपाग विभाग वरिष्ठ अधिकारी माने उपस्थित थिले। आ विभिन्न जिलार जिलापाल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम रे जोड़ी होइथिले। ओडिशावासी को आमर निवेदन से आदौ आतंकित होंतु नहीं। आसंता काली संध्या परे जदि वर्षा हेइतिबो वर्षार प्रकोप मध्य कमी कमी जीवो। आज संध्या ठारू काली संध्या पर्यंत आमे संभाव्य वर्षा आशंका करूछु। कम हो बेसी हो किंबा प्रबलरू प्रबलतर हो काली ठारू संध्यारू पुणी आसंता काली परदिन अपरदिन बेलू यार मात्रा आहरी कमी कमी जीव कौन भयभीत हबार अवकाश नहीं। सेपटे आसंता 4 दिन राज्य में प्रबल वर्षा हेबा नै पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। आसंता 24 घंटा पर सुंदरगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज को प्रबल वर्षा नै रेड अलर्ट 14 जिला को ऑरेंज वार्निंग और 13 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। वर्षा जोगु अनेक स्थान में आकस्मिक बन्या परिस्थिति देखादेबार मध्य संभावना रहिछि। बंगोपसागर अवपात घनीभूत होई गभीर अवपात में परिणत होइछि। यह उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती उत्तर ओडिशा एवं पश्चिम बंग उपकूल में केन्द्रीभूत रहिछि। आगामी 24 घंटा पर्यंत जब देखा पूर्वानुमान पूरा राज्य में अधिकांश स्थान में हल्का मध्यम वर्षा रहित प्रबल अति प्रबल किंबा अत्यंत प्रबल वर्षा गोटे किंबा 2टा स्थान रहिबार संभावना रही। जमीक मयूरभंज केन्दुझर और सुंदरगढ़ जिला से रेड कलर वार्निंग जारी करा जायछि। ता सहित भद्रक बालेश्वर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर ढेंकानाल बरगढ़ अनुगुल संबलपुर झारसुगुड़ा देवगढ़ सोनपुर बौद्ध बलांगीर नुआपड़ा कलाहांडी कंधमाल नवरंगपुर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा गोटे कि 2टा स्थान रहिबो। सेपटे लगाण वर्षा फल अनेक नदी में बन्या आसी। आठगढ़ तली अंचल में बन्या पानी माड़ी आसी। महानदी में बन्या आसवा द्वारा द्वितीय थर पर भट्टारिका मंदिर में बन्या जल प्रवेश करेपटे रायगढ़ में समान स्थिति देखा मिली। वर्षा विभिन्न नदीर जलस्तर बढ़िबार लगी। कटक जिलार बड़म्बार अधिष्ठात्री देवी माँ भट्टारिकांकर बेढ़ारे एबे पानी प्रवेश करिछि। महानदी द्वितीय थर बन्या जल प्रथम दिन ठारू ये 3-4 फुट पानी अधिका हेलानी। माँकर पाहाच पाखापाखि पानी आसीगलानी। समस्त सेवासी माने एठी उपस्थित अछंती। जदि अधिका किछि बन्या जल बढ़े तेणु आम समस्त सेवासी माने माँ को स्थानांतरित करी माँकर जो बन्या स्थली अच्छी सेठी नहीं पूजा अर्चना करेंगे। भुवनेश्वर अर्चना राय रिपोर्ट नंदी लाइव।